الله الرحمن الرحيم الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. معزز و محترم سامعین کرام، دینی ملی بھائی اور نوجوان ساتھیو، پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، آج کے اس خطبہ جمعہ کے اندر میں جس موضوع کو لے کر کے یہاں حاضر ہوا ہوں وہ ہے نماز کی اہمیت اور بے نمازی کا انجام۔ سب سے پہلے ہم نماز کے تعلق سے یہ جان لیں کہ نماز کے لیے قرآن و حدیث کے اندر صلاۃ کا لفظ آیا ہے، سواد لام تا، صلاۃ یہ صلتن سے بنا ہے، صلتن سواد لام ہا صلتن، جس کے معنی ہوتے ہیں تعلق، ربط، جوڑ، اور صلاۃ کے معنی بعض اہل لغت نے دعا کا بھی کیا ہے۔ اگر دعا کو مان لیں ہم کہ صلاۃ کے معنی دعا کے ہوتے ہیں تب بھی اپنی جگہ پر بالکل درست ہے، کیونکہ پوری کی پوری نماز دعا ہے۔ اور اگر ہم صلاۃ کو صلتن سے مشتق مان لیں کہ روٹ ورڈ اس کا صلہ ہے، تو اس کے معنی ہوں گے ربط اور تعلق۔ حقیقت میں نماز ایک ایسی عبادت ہے جو بندے کو اللہ رب العالمین سے جوڑ دیتی ہے، اور نماز کے اندر ایک ایسی کنڈیشن، ایک ایسی حالت ہے، سجدے کی حالت، جس کے تعلق سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ اللہ رب العالمین سے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ تو نماز کے معنی جو ہوتے ہیں، صلاۃ کے معنی جو ہوتے ہیں، ربط کے بھی ہوتے ہیں اور صلاۃ کے معنی دعا کے بھی ہوتے ہیں، اور دونوں معنی اپنی جگہ پہ بالکل درست اور صحیح ہیں۔ آئیے ہم کتاب و سنت کی روشنی میں دیکھیں کہ صلاۃ کی اہمیت کیا ہے، نماز کی اہمیت کیا ہے۔ اگر میں بیان کروں تو شاید بیجا نہ ہو کہ قرآن مقدس کے اندر نماز کا، خاص طور سے نماز کی اقامت کا، نماز قائم کرنے کا حکم جہاں پر دیا گیا ہے، 70 سے زائد مقامات پر اللہ رب العالمین نے یہ حکم صادر فرمایا، نماز قائم کرو، نماز قائم کرو، نماز قائم کرو۔ اور احادیث کے کتب کو اگر ہم پڑھیں گے، ان کا مطالعہ کریں، تو آپ کو کتاب الصلاۃ پوری ایک کتاب ملے گی آپ کو، جس کا تعلق نماز کے تعلق سے ہے کہ نماز پڑھنے کے لیے کیا کیا شرائط ہیں، کیا کیا ارکان ہیں، کیا کیا واجبات ہیں، کیا کیا اس کے اندر سنن ہے، یعنی نماز کے تعلق سے ساری باتیں اس کتاب کے اندر موجود ہیں۔ بہرحال بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ نماز کی جو اہمیت ہے وہ بالکل مسلم ہے، ہر کوئی جانتا اور سمجھتا ہے۔ سامعین کرام، میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ بقرہ آیت نمبر 43 کی تلاوت کی۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا اس آیت کے اندر، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین، لوگو نماز قائم کرو، زکات دو، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ یہی نہیں، اگر ہم ذرا غور کریں تو حدیث جبریل، ایک لمبی طویل حدیث ہے جس کے اندر اللہ کے نبی کو جبریل امین علیہ السلام نے دین سکھایا تھا، دین سکھانے کے لیے آئے تھے، اس حدیث طویل کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اسلام کے تعلق سے سوال کیا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتلائیے اسلام کیا ہے، اخبرنی عن الاسلام، اسلام کیا ہے، اللہ کے نبی نے اس کے جواب میں کہا، ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت من استطاع الیہ سبیلا۔ اللہ کے نبی نے اس وقت بھی اسلام کا ماخذ، اسلام کا جو سب ملا کر کے اسلام کن چیزوں پر قائم ہے، مین جو پوائنٹس بیان کیا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم ہے، جن کو اللہ کے نبی نے بیان فرمایا، پہلا توحید، اور دوسرا اہم رکن جو بتایا وہ اقام الصلاۃ، نماز قائم کرنا ہے۔ ایسے ہی صحیح بخاری کی ایک دوسری روایت کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا، بنی الاسلام علی خمس، اس واضح اور صاف الفاظ میں
بني الاسلام على خمس شهاده ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وتصوم رمضان وتحج البيت من استطاع اليه سبيلا. اس حدیث کریم کے اندر بھی اللہ کے نبی نے اسلام کے پانچ بنیادی ارکان کو بیان فرمایا. تو بنیادی ارکان کا مطلب ہوتا ہے, بنیاد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پوری کی پوری عمارت کا حصار, پوری کی پوری بنیاد عمارت اسی پر قائم ہے. اگر اس کے اندر کوئی گڑبڑی آ جائے, اس کے اندر کمزوری آ جائے, اس کے اندر ذرا بھی تذبذب اور حرکت آ جائے تو پوری کی پوری عمارت خطرے میں ہوتی ہے. کب منہدم ہو جائے, کب گر جائے, کوئی کسی کو اس کا علم نہیں, کسی کو کچھ خبر نہیں. آج ہم ان تمام آیات اور احادیث کی روشنی میں اپنے آپ کا جائزہ لیں, اپنے سماج کے اوپر ہم تائرانہ نظر ڈالیں. وقتی طور کے لیے صحیح اگر ہم اپنے آپ کا جائزہ لیں تو ہمیں معلوم یہ ہوگا کہ انہیں بنیادوں کے اندر ہی ہمارے اندر کمی پائی جاتی ہے. جن بنیاد کو مضبوط کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا اور جن اصولوں کو بنیاد کہہ دیا گیا کہ اسی کے اوپر تمہارا پورا عمارت تعمیر تمہاری کی جائے گی, ایمان کی, اسلام کی, احسان کی, اخلاص کی, ہم انہی بنیادوں کو بہت ہی کمزور کر بیٹھے ہیں. انہی بنیادوں کو ہم نے کمزور کر رکھا ہے جس کی وجہ سے بہت سارے نقصانات ہم جھیل رہے ہیں, اٹھا رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے ایک دوسرے مقامات پر دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا, سورہ بقرہ کی آیت آیت نمبر 277 کے اندر 277 اللہ رب العالمین نے فرمایا, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یقیناً بلا شک و شبہ جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیا, وقام الصلاۃ وآتوا الزکاۃ اور نماز قائم کیا, زکات ادا کیا, لہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, تو ان کا اجر اللہ رب العالمین کے پاس ہے. جنہوں نے نماز قائم کی, زکات ادا کیا, ان کا اجر اللہ رب العالمین کے پاس ہے. ولا خوف علیہم, ان کے لیے کوئی خوف نہیں ہے, وہ کسی سے خوف نہیں کھاتے, معبودان باطلہ کے سامنے اپنے سر کو تسلیم نہیں خم کرتے کسی کے دباؤ میں, کسی کے ڈر میں آ کر کے. اور ایسے ہی ولا ہم یحزنون, وہ زندگی کے اندر غمگین نہیں ہوتے, مصیبتیں آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, سب کا صبر کے ساتھ وہ سامنا کرتا ہے لیکن نومید نہیں ہوتا, غمگین نہیں ہوتا, پریشان نہیں ہوتا. یہ ان لوگوں کی صفت بیان کی جا رہی ہے جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکات کو ادا کرتے ہیں. یہاں پر اللہ رب العالمین نے جو بیان فرمایا, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیے. ہم اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ ہم مسلمان گھرانے کے اندر پیدا ہو گئے, ہمارا یہ ماننا اور سوچنا ہوتا ہے کہ ہماری پیدائش, ہمارا وجود جو ہوا تو مسلم گھرانے کے اندر ہوا, ہم کلمہ گو ہیں, کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والے ہیں, لہذا اب ہمیں کسی اور عمل کی ضرورت نہیں ہے. سامعین کرام, یہ آیت یہ بتلا رہی ہے, یہ آیت اس بات پر دلالت ہے, دلیل دے رہی ہے کہ صرف اور صرف تمہارا کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار, صرف اور صرف یہ کہہ دینا کہ ہم مسلم گھرانے کے اندر پیدا ہوئے ہیں, یہ ہماری نجات کے لیے کافی ہے, یہ نہیں ممکن ہے. اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے کہا, وعملوا الصالحات, وہ لوگ جو عمل صالح کرتے ہیں. اور عمل صالح کی تفسیر آگے خود فرما دی, اور عمل صالح کیا کیا ہے, نماز قائم کرنا اور زکات ادا کرنا. اور اس سے واضح الفاظ کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث کے اندر ارشاد فرمایا, ایک صحابی رسول اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں, پوچھتے ہیں اللہ کے نبی, ایج العمل افضل عند اللہ, ایج العمل احب عند اللہ, اللہ کے نبی بتلائیے کہ سب سے محبوب عمل اللہ کے نزدیک کون سا ہے, سب سے افضل عمل اللہ کے نزدیک کون سا ہے, اللہ سب سے زیادہ کس عمل کو پسند کرتا ہے. اللہ کے نبی نے جواب دیا, الصلاۃ علی وقتی ہے, نماز کو اس کے ٹائم پر, اس کے وقت پر ادا کرنا, یہ ایسا عمل ہے جو اللہ رب العالمین کو بہت محبوب ہے, بہت پسند کرتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ ایمان لانے کے ساتھ ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ کے اقرار کے بعد, رسالت پر ایمان لانے کے بعد, یعنی توحید پر ایمان لانے کے بعد, جو سب سے بڑا عمل صالح ہے, جو سب سے بڑا نیک کام ہے, وہ ہے نماز قائم کرنا, جیسا کہ اللہ کے نبی کی اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے. اور دوسرا سوال اسی صحابی رسول نے کیا, اللہ کے نبی ثم ای, نماز کے بعد کون سا عمل سب سے زیادہ محبوب اللہ کے نزدیک ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, بر الوالدین, والدین کے ساتھ بھلائی کرنا, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, والدین کے ساتھ اچھے سے پیش آنا. اور اس کے بعد وہی صحابی رسول تیسرا سوال کرتے ہیں اللہ کے نبی, ثم ای, پھر کون سا عمل, سب سے بڑا عمل نماز قائم کرنا اس کے وقت پر, دوسرا سب سے بڑا اس کے بعد جو عمل ہے وہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, اور تیسرا عمل
जो अल्लाह के नबी ने फरमाया अल जिहाद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना। सामईन किराम, में बयान यह करना चाह रहा हूं कि सारे नेक कामों में सबसे बड़ा जो है, जो सबसे ज्यादा महबूब अल्लाह के नजदीक है, वो नमाज है, जिससे हम और आप यकसर गाफिल हैं। और हम अगर यह कह दें कि हमारा समाज बहुत ही दूर निकल चुका है उससे, तो यह बेजा ना होगा, बल्कि यह बात कड़वी मगर सच होगी। सामईन किराम, इसी तरीके से हम गौर करेंगे अगर, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह हुजरात आयत नंबर 14 के अंदर बहुत प्यारी बात कही, उसका ताल्लुक भी इसी से है। हम और आप सोचते हैं कि हम ईमान ले आए, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के इकरार कर लिए, या इस तरीके से मुस्लिम घराने के अंदर पैदा हो गए, मेरा नाम अब्दुल्लाह है, मेरा नाम उबैदुल्लाह है, मेरा नाम अबू बकर है, उमर उस्मान है, हम तो बहुत बड़े ईमान वाले हो गए, हम तो बहुत बड़े कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के कह करके हम जन्नत को अपने नाम करा लिए हैं। सामईन किराम, अगर अमल सालेह नहीं है, अगर कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का हम इकरार करने के बाद उसके अनासिर पर, उसके शरायत पर, उसके अरकान पर सही तरीके से उतरते नहीं हैं, तो फिर यह हमारा किसी काम का नहीं होगा। यह महज जबान से कह देना किसी काम का नहीं होगा। जबान से कह भी दिया ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कालतिल अअराब आमन्ना, अल्लाह के नबी ये जो देहाती लोग हैं ये कहते हैं कि आमन्ना, अल्लाह के नबी हम ईमान ले आए। ऐ अल्लाह के नबी आप कहते कुल लम तुमिनु, अल्लाह के नबी आप उनसे बतला दीजिए ये तो मत कहो कि हम ईमान ले आए, वलाकिन कुल अस्लमना, बल्कि ये कहो हम इस्लाम ले आए। आदमी चाहता है कि मैं मोमिन बन जाऊं, आदमी चाहता है कि मैं मुकम्मल ईमान वाला बन जाऊं, लेकिन उसका अमल उसके मुताबिक नहीं होता। ऐसे ही अरबियों ने आकर के अल्लाह के नबी से कहा कि अल्लाह के नबी हम तो मोमिन हो गए हैं, हम तो ईमान ले आए हैं। वो यहां पर जो मुखातब किए जा रहे हैं मुनाफिकीन की तरफ इशारा है, वो लोग भी नमाज कायम करते थे, वो लोग ज़कात देते थे, भले ही सुस्ती और काहली के साथ, लेकिन आज का हमारा मुसलमान सुस्ती और काहली के साथ भी नहीं उठता, यकसर इनकार कर जाता है, कल पढ़ लेंगे, बाद में पढ़ लेंगे, अभी थोड़ा सा मशगूल हूं, यह कह करके वो आगे बढ़ जाता है, लेकिन नमाज को इग्नोर कर जाता है। अल्लाह के अल्लाह रब्बुल्आलमीन ने मुनाफिकों के ताल्लुक से कहा कि वो लोग नमाज के लिए उठते हैं कामो कुसाला, सुस्ती की वजह से उठते हैं, सुस्ती और काहली के साथ उठते हैं, और उनके इसी जुर्म की वजह से अल्लाह रब्बुल्आलमीन ने कुरान मुकद्दस के दूसरे मकाम पर फरमाया कि इन मुनाफिकीन का जो ठिकाना है फिर दरकिल असफल मिन नार, जहन्नम के सबसे निचले दर्जे में है। समाइन किराम, बयान में यह करना चाह रहा हूं कि नमाज की बहुत ही अहमियत है, नमाज शरीयत के अंदर बहुत ऊंचा मकाम रखता है। नमाज को तर्क करने वाला अल्लाह के नबी सल्लम के साफ हदीस की रोशनी में वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। अगर वो इतकाद के साथ इनकार करता है उसका और इहानत करता है इस इतकाद के साथ कि नमाज क्या, नमाज हमारे ऊपर फर्ज कर दिया गया, एक मुसीबत डाल दी गई, या माँ बार बार नमाज नमाज, अगर इन तमाम अकीदे के साथ वो नमाज को छोड़ता रहता है, तो अल्लाह के तमाम मुहदसिन का और उलमाए किराम का अल्लाह के नबी के इस हदीस के बाद ये फैसला इस्मा उम्मत का कि वो दार इस्लाम से खारिज हो जाता है। अल्लाह के नबी ने सुनने तिरमिजी की रिवायत है फरमाया बैन अल कुफरी वल ईमान तर्क सला, सुनने तिरमिजी की रिवायत हदीस नंबर 2618 नंबर की हदीस, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि कुफ्र और ईमान के दरमियान बस नमाज ही हायल है, नमाज ही फैसला करती है कि काफिर है या मुस्लिम है, काफिर है या मोमिन है, फैसला करने वाली चीज नमाज है। और शायद वो वाकया आप लोगों को याद हो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी भी लश्कर को किसी कौम पर, किसी गांव पर, किसी के ऊपर जब चढ़ाई करने के लिए, हमला के लिए जब भेजते थे, तो अपने लश्कर को क्या तालीम देते थे, लश्कर को वसीयत क्या करते थे, यही कहा करते थे ना कि देखो तुम उस बस्ती के पर जाना, रात के वक्त पहुंचना, लेकिन रात के वक्त तुम उन बस्तियों पर हमला आवर नहीं होना, हमला नहीं करना, सुबह का इंतजार करना, अगर तुम्हें वहां से अजान की सदाएं सुनाई दे, अजान की आवाजें तुम्हारी कानों से टकराए, लोग मस्जिद को आबाद करने के लिए जाए, तो तुम उन बस्तियों पर हमला ना करना, क्यों, इसलिए कि वो बस्ती मुसलमानों की बस्ती है, और अगर इसी के बारे खिलाफ वहां से अजान की आवाजें नहीं आ रही है, वहां से अजान की सदाएं नहीं बुलंद हो रही है, लोग
मस्जिदों को नहीं जा रहे हैं तो तुम उन बस्तियों पर हमला कर देना, क्योंकि वो बस्ती मुसलमानों की बस्ती नहीं है, क्योंकि वो बस्ती अहले ईमान की बस्ती नहीं है। सामईन किराम, बयान करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है कि नमाज का मकाम शरीयत के अंदर बहुत ही बुलंद है, हमने उसको यक से छोड़ रखा है, हम उसे बेएतनाई बरतते हैं, इग्नोर कर जाते हैं, जिसकी वजह से हमें नुकसान और खसारा भी उठाना पड़ सकता है और हम उठा रहे हैं दुनिया के अंदर भी। समय ने किराम, इसी तरीके से सुन्नत तिर्मिजी है कि दूसरी हदीस के अंदर, हदीस नंबर 2621 2621 अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल अहदुल लजी बैनना व बैनहुम अस्सलात फमन तरकहा फकद कफर। साफ अल्फाज में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो अहद हमारे और उन काफिरों के दरमियान है वो नमाज का है, अगर नमाज कायम करेंगे तो सारी की सारी चीजें, उनका माल, उनका खून, उनकी इज्जत सब हमारे ऊपर हराम है, और अगर वही नमाज को तर्क करने वाले हैं, नमाज को छोड़ने वाले हैं, एतकादी एतबार से यह अकीदा रखते हुए कि नमाज एक मुसीबत है, नमाज पर के क्या मिलने वाला है, नमाज एक ऊपर बोझ डाल दिया गया है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया फकत कफर, उसने कुफ्र किया, वो दार इस्लाम से खारिज हो गया, फिर हमारा उनके दरमियान कोई अहद बाकी नहीं रहता, उनके माल, उनके औलाद, उनकी इज्जत, उनके सारी की सारी चीजें हमारे लिए खून भी हलाल हो जाएगा, फिर उनसे कताल किया जाएगा। समईन किराम, लिहाजा हम और आप अपने आप को जांचें, परखें, अपने आप को शरीयत के तराजू पर रख करके तौलें कि हम कहां हैं, अल्लाह के नबी का फरमान क्या है, हम कहां हैं, हम क्या कर रहे हैं। समईन किराम, इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक दूसरे मकाम पे इरशाद फरमाया, सूरह बजना के अंदर आयत नंबर 5 के अंदर, उस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को जिस मिशन के लिए पैदा किया था, जिसके लिए दुनिया में भेजा था, उसकी तरफ इशारा करते हुए फरमाया वमा उमिरू इल्ला लियाबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा व युकीमुस सलात व युतुस ज़कात ज़ालिका दीनुल क़य्यिमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि इन्हें सिर्फ इसी बात का हुक्म दिया गया है कि ये लोग खालिस अल्लाह रब्बुल आलमीन के होकर के इबादत करें, उसकी नमाज कायम करें, ज़कात दें, ज़ालिका दीनुल क़य्यिमा, यही मजबूत दीन है, यही सीधा दीन है, इसके अलावा कि कोई और रास्ता, कोई और तरीका, कोई और दीन सही और दुरुस्त नहीं हो सकता। ऐसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा आयत नंबर 238 नंबर की आयत में फरमाया हाफिज़ु अला सलावाति वस्सलातिल उस्ता हाफिज़ु अला सलावाति वस्सलातिल उस्ता वकूमु लिल्लाह क़ानितीन। लोगो, नमाजों की हिफाजत करो, नमाजों पर मुहाफ़त बरतो, खुसूसन बीच की नमाज, असर की नमाज, वकूमु लिल्लाह क़ानितीन, और अल्लाह के सामने सीधे खड़े हो जाओ, अल्लाह के सामने अदब से खड़े हो जाओ। यानी इस आयत करीमा के अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन यही तालीम दे रहा है, लोगों को इसी हुक्म की तरफ बुला रहा है, दावत दे रहा है कि लोगों नमाज कायम करो, नमाज की हिफाजत करो, नमाज पढ़ा करो, नमाज से बेइतनाई मत बरतो। समईन किराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मुकद्दस के अंदर कई मकामात पर नमाज कायम करने के साथ साथ उसका नतीजा बयान फरमाया। नमाजी जो है, जो नमाज पढ़ने वाला है, वो बाइज्जत है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के निगाह में बहुत ही मुअज्जज़ और मुकर्रम है, बहुत ही इज्जत वाला है। आज हमारे समाज के अंदर, हमारे माशरे के अंदर ये क्राइटेरिया बदल चुका है। हम किसी को बाइज्जत समझते हैं जिसके पास गाड़ी बंगला हो, हम किसी को बहुत बाइज्जत समझते हैं जिसके पास बहुत बड़ा बिजनेस हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में बाइज्जत, मुअज्जज़, मुकर्रम, मोहतरम अगर कोई है तो नमाज का पाबंद है, नमाज को कायम करने वाला है। आइए हम दलील देखते हैं। दलील अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह मोमिनून के अंदर, सूरह मारिज के अंदर आयत नंबर 23 से 35 तक इरशाद फरमाया इल्लल मुसल्लीन। बहुत सारी बातें बयान होने के बाद मोमिनों के ताल्लुक से, काफिरों के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इल्लल मुसल्लीन, नुकसान कौन लोग नहीं उठाएंगे सिवाय वो लोग जो नमाज कायम करने वाले हैं। इल्लल मुसल्लीन, फिर आगे बीच में और सारी आयतों के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फैसला सुना दिया वल्लदीना हुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून उलाइका फी जन्नति मुकरमून। कहा कि वो लोग जो नमाज को कायम रखते करते हैं, नमाज की मुहाफजत करते हैं, नमाज की हिफाजत करते हैं, ये लोग जन्नत में बाइज्जत रहेंगे, इज्जत के साथ जन्नत के अंदर रहेंगे। इनका मकाम, इनका ठिकाना, इनके रहने की जगह जो है वो जन्नत है, और जन्नत के अंदर ये लोग बहुत ही इज्जत के साथ, आयशो आराम के साथ रहेंगे। तो नमाज की अहमियत भी बहुत ज्यादा है, और नमाज को तर्क करने वाले का अंजाम भी बहुत ही बुरा है।
आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस चीज की अहमियत जितनी ज्यादा होती है उसका खसारा, उसका नुकसान भी उतना ही ज्यादा बड़ा होता है। बहुत महंगी गाड़ी इंसान ले ले कोई, बहुत महंगी गाड़ी, तो उसके ऊपर जरा सा ठोकर लगने के बाद, जरा सा भी स्क्रैच आने के बाद उसको बहुत ज्यादा ही भरना पड़ता है उसके लिए। बड़ी मोबाइल कोई लेकर घूम रहा है, झटका जरा सा लग गया, जरा सा गिर गया, तो फिर जब उसको रिपेयर सेंटर पर लेकर जाता है तो ज्यादा ही उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है। तो जितनी ज्यादा जिस चीज की अहमियत है उतने ही ज्यादा उसका बड़ा खमियाजा भी है और उसका बुरा अंजाम भी होता है उसको छोड़ने से, उसको अदा ना करने से। समाइन किराम, हमारे मेरे सामने बहुत सारी आयात, बहुत सारी हदीस हैं। मैं वक्त के पेश नजर दो तीन हदीसें इंशाल्लाह बयान करूंगा। सबसे पहली हदीस, उससे पहले मैं एक हदीस और बयान कर दूं आपके सामने, जो कि सिलसिलत अहदीस सहीहा के अंदर अल्लामा अल्बानी ने बयान फरमाया। हदीस नंबर 1358 नंबर की हदीस, अल्लाह के ने फरमाया, इन अव्वला मा युहासबु बिहिल अब्दु यौम अल कियामा अस्सला। बंदे से सबसे पहला हिसाब जो होगा कयामत के रोज वो नमाज के ताल्लुक से होगा। नमाज के बारे में उससे पूछा जाएगा। अल्लाह के रब ने आगे फरमाया, फइन सलहत, अगर उसका यह अमल, अगर वो इस इम्तिहान में, इस टेस्ट के अंदर पास हो गया, फइन सलहत सलहसाइर अमली, अगर उसकी नमाज सही निकल गए, उसकी नमाज की मुहाफजत पाई गई, उसके अंदर नमाज की हिफाजत करने की कुव्वत और जज्बा पाया गया, अल्लाह के नबी ने फरमाया सलहसाइर अमली, उसके सारे के सारे अमल कामयाब हो गए और वो कामयाब होकर के आगे की तरफ बढ़ जाएगा। और अगर उसके बरखिलाफ वइन फसदत फसदसाइर अमली, और अगर वो उसकी नमाज खराब निकली, उसकी नमाज के ऊपर मुहाफजत नहीं मिली, नमाज को वो वक्त के साथ पाबंदी से नहीं पढ़ता रहा, तो फिर सारे के सारे आमाल उसके खाइब खासिर हो गए। सारे के सारे आमाल होने के बावजूद भी वो नुकसान उठाने वालों में से होगा, सारे आमाल उसके बर्बाद होने वाले होंगे। समय के राम, इसीलिए आज जरूरत इस बात की है कि हम खुद भी नमाज का पाबंद बने, अपने आल औलाद का भी नमाज की तालीम दें, नमाज का पाबंद बनाए। और आपके सामने मैं एक हदीस पढ़ूंगा जिसके जरिए से मालूम होगा कि नमाज की कितनी बड़ी अहमियत है, जिसकी वजह से अल्लाह करीम ने फरमाया कि अगर तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाए, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, قرآن مقدس کی آیت میں اللہ نے فرمایا کہ نماز کا تم اپنے اہل عیال کو بھی حکم دو, وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, اور خود بھی اس پر ڈٹے رہو, جمے رہو۔ ایسا نہیں کہ ابو بیٹھ کر کے اسکرین کے سامنے نیوز دیکھ رہے, اپنا کام کر رہے, بچے سے بولنے بیٹا جا نماز پڑھ کے, کون سا بیٹا جانے والا ہے نماز پڑھنے کے لیے, ایسے ہی خود کسی اور کام مشغول بچے کو چاہ رہے کہ ہم اس کو اتنا بڑا عالم بنا دے, اتنا بڑا عالم بنا دے कि इसका कोई जवाब ना हो, लेकिन बाप उस तरीके से मेहनत नहीं कर रहा, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। बल्कि बच्चे को की तरबियत उसी वक्त सबसे बेहतर तरीके से हो सकती है जब अमली तौर से खुद करके दिखाया जाए। और इसका नमूना अगर हमको देखना है तो अल्लाह के रसूल की पूरी आप सीरत पढ़ लीजिए, पूरी हयात तैयबा को आप पढ़ लीजिए, मुताला कर लीजिए, आपको मालूम होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अमल करके दिखाया। अगर नमाज का जहां ताल्लुक है, दूसरे मामला को छोड़ दें, नमाज का ही ले लें, अगर नमाज के ताल्लुक से अगर आप देखेंगे तो नमाज किसी भी हालत माफ नहीं है, नमाज किसी भी हालत में माफ नहीं है, कैसे भी हालत हो, फिर चाहे वो जवान हो, बूढ़ा हो, मरीज हो, कमजोर हो, जंग की हालत में भी नमाज माफ नहीं है। अल्लाह ने कहा कि उस वक्त भी नमाज बाजमात कायम की जाए, आधी लश्कर जो आधा है वो दुश्मन का मुकाबला करे और आधा लश्कर नमाज कायम करे। तो आप अंदाजा लगाएंगे कि इस अमल को अल्लाह के नबी ने अमली तौर से करके दिखाया। ऐसा नहीं कि बस अल्लाह के नबी ने फरमान जारी हो गया कह दिया वो लोग करने लगे, अल्लाह के नबी करके दिखा रहे। और सहाबे इकराम के अंदर इताअत का वो जज्बा था कि अल्लाह के नबी से, अल्लाह के नबी के जबान से कोई कलमा अदा हुआ कि लोग उस पर निछावर हो जाते, दौड़ पड़ते उस पर। बहरहाल मैं बात को दूसरे तरफ नहीं ले जाना चाह रहा, बयान यह करना चाह रहा हूं कि नमाज की जो अहमियत है हमें उसको समझना चाहिए और उसी के मुताबिक अपने आल औलाद की तरबियत करनी चाहिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया मुरु औलादकुम सला वहुम अबना सबई सनीन, जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हों तो उन्हें नमाज पढ़ने का हुक्म दो। बच्चे अगर 7 साल के तो उन्हें नमाज पढ़ने का हुक्म दो। और वज़रिबू अलैहा वहुम अबराउ अशर सनीन, और 10 साल का होने के बाद बच्चा नमाज की पाबंदी नहीं करता, सरकशी करता है तो उसको मारो, सख्ती करो।
यहां मार से मतलब नहीं कि हाथ पर मार के तोड़ के बैठा दिया जाए, नहीं, सख्ती करने का मतलब यह है कि बच्चे के अंदर खौफ पैदा हो कि अगर हम दीन की पासदारी नहीं करेंगे, नमाज नहीं पढ़ेंगे तो मुझे सजा मिलने वाली है। अल्लाह ने फरमाया वद्रिबू, उसे मारो, सख्ती करो उसके साथ कि नमाज कायम कर। और ये तजर्बे की बात है, यहां पर मौजूद बहुत सारे बुजुर्ग बैठे हुए हैं, ज्यादा उम्र के अल्हम्दुलिल्लाह बैठे हुए हैं, उनका यह तजुर्बा आप उनसे भी बात कर, उनसे पूछ लीजिए कि जो बच्चे बचपन से दीनी उसूल पर चलने वाले हो गए वो आखिर तक उस पर जमे रहते हैं, और जो दरमियान में आते हैं वो बहुत जल्दी भटक गए, इधर कभी इधर कभी उधर कभी इधर होते रहते हैं, लेकिन जिनकी तरबियत बचपन से हो गई, नमाज के पाबंद हो गए, वो मरते दम तक आखिर वक्त तक उसके पाबंद रहते हैं। उनके अंदर एक जज्बा होता है, कुव्वत होती है, उनके अंदर मजबूती होती है, इस्तकामत होता है, वो ठहर के रहते हैं अपने काम पर। बहरहाल मैं बयान करना चाह रहा हूं कि अब आकर ये देखें आगे बढ़ करके कि नमाज को तर्क करने का अंजाम क्या है। सबसे पहली बात कि नमाज का तर्क करने वाले का अंजाम जो होगा, उठाया जाना जो होगा कल कयामत के रोज, वो अच्छे लोगों के साथ नहीं होगा, वो किसके साथ होगा? हमान, फिरौन, कारून, उबै बिन काब, ऐसे बदबخت और मलऊन लोगों के साथ उसका उठाया जाना होगा। दलील अल्लाह के रसूल की हदीस, बहुत प्यारी हदीस, सही इब्न हिब्बान की हदीस है, हदीस नंबर 1467 नंबर की हदीस, रावी हदीस अब्दुल्लाह बिन अम्र رضی اللہ تعالی عنہ, वो कहते हैं कि एक वक्त अल्लाह के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के ताल्लुक से बयान फरमा रहे थे, हम लोगों को कुछ बातें बता रहे थे, फकाल, फिर उसी दरमियान अल्लाह के करीम ने फरमाया मन हाफज अलैहा कानत लहू नूरन व बुरहानन व नजातन यौमल कियामती, जो कोई नमाज पर मुहाफजत बरतेगा, जो कोई नमाज का पाबंद रहेगा, नमाज को पाबंदी से पढ़ता रहेगा, नमाज को कायम रखेगा, तो ये नमाज उसके लिए नूर होगा, रोशनी होगा, बुरहान उसके लिए दलील और सबूत के लिए खड़ा हो जाएगा अल्लाह के सामने, अल्लाह ये नमाजी था। और इसी तरीके से फरमाया वनजातन, इस नमाज के सबब, इस नमाज की वजह से उसको नजात भी मिलेगी, यानी ये बाइसे नजात भी होगा ये अमल, नमाज का पढ़ना मुकम्मल तौर से पूरी पाबंदी के साथ। फिर आगे अल्लाह के मैंने फरमाया वमन लम युहाफिज, और जो नमाज की पाबंदी नहीं करता, नमाज पर मुहाफजत नहीं बरतता, अलैहा लम यकुन नूरन व बुरहानन व नजातन, तो ना तो उसके लिए कोई नूर होगा, ना उसके लिए कोई बुरहान और दलील होगी, ना ही ये उसका अमल उसके लिए काबिल नजात होगा, ना ही वो नजात पाने वालों में से होगा। और आगे अल्लाह के नबी ने फरमाया वकाना यौमल कियामति मा कारून व हामान व फिरौन व उबै इब्न खलफ, और कल कयामत के रोज ऐसे बदबخت का जो नमाज पर मुहाफजत नहीं बरतता, जो नमाज को कायम नहीं करता, जो नमाज की पाबंदी नहीं करता, कल कयामत के रोज ऐसे शख्स का उठाया जाना हामान के साथ होगा, कारून के साथ होगा, फिरौन के साथ होगा, उबै बिन काब जैसे मलऊन और मर्दूद के साथ होगा। आप खुद फैसला कर लें कि हम किसके साथ होना चाहते हैं, अंबिया और सुलहा के साथ, शहदा के साथ हम चाहते हैं कि हमारा उठाया जाना हो, हम उठे तो शहदा अंबिया और सुलहा उलमा के साथ उठें, क्या हम ये भी चाहते हैं कि हम फिरौन जिसको अल्लाह रब्बुल जिसके ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन लानतें बरसाता रहता है, उबै बिन काब जैसा मलऊन, हामान और कारून जैसा मलऊन, क्या ऐसे लोगों के साथ हम चाहते हैं कि हमारा उठाया जाना हो? हर किसी कोई नहीं ये चाहता, हर कोई चाहता है कि मुझे अच्छा ही अच्छा सब कुछ मिले, लेकिन कोताही हमसे अमल करने में होता है, अमल करने की जब बारी आती है तो हम कोताह अमल हो जाते हैं और घरों के अंदर बैठ जाते हैं। सामईन किराम, एक दूसरी हदीस जिसके अंदर अल्लाह के नबी ने इससे सख्त वईद सुनाई, वो ये कि आम तौर से हमारे समाज के अंदर ये माहौल बन चुका है, लोग रातों रात जागते हैं, पूरी रात जागते रहते हैं, और जैसे ही फजर की अजान कानों से टकराती है बोलते हैं अरे तो सुबह हो गई, थोड़ा सो लेते हैं, अजान सुन करके सोते हैं, या इसी तरीके से दिन के अंदर भी अपने सारे काम काज मसरूफ है, जैसे ही अजान की आवाज कान से टकराई थोड़ा आराम कर लेते हैं। समईन किराम, ऐसा शख्स जो अजान की आवाज सुन करके मस्जिद ना आकर के अपने नींद को पूरी करता हो, सो जाता हो, अल्लाह के नबी ने उसके ताल्लुक से बहुत सख्त वईद सुनाई है। हदीस आपके सामने सही बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, रावी हदीस समरा बिन जुंदुब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, वो बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना नमाज के बाद हमारी तरफ मुतवज्जह होकर के हमसे पूछते थे कि क्या तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा, क्या तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा, तो सहाबा किराम जो मौजूद वहां होते थे अगर कोई ख्वाब देखे होते तो बयान फरमाते, और उसके बाद आप उन तमाम सहाबा किराम को ख्वाब की ताबीर बता देते। एक रोज ऐसा हुआ कि सहाबा किराम मौजूद है और अल्लाह के नबी उनसे मुतवज्जह होकर पूछ रहे हैं कि क्या तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा,
सहाबे इकराम की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैंने आज ख्वाब देखा है, मैंने आज ख्वाब देखा है। और वाज़ह करता चलो कि अंबिया के ख्वाब सच्चे होते हैं, ये वही का एक तरीका है। ख्वाब के अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी को पैगामात देता रहता है, तो अंबिया के ख्वाब सच्चे होते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम लोगों ने कोई ख्वाब नहीं देखा, आज मैंने ख्वाब देखा है। अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, अम्मल्लज़ी यसलुगु रासुहु बिल हजर फइन्नहु रजुल याखुदुल कुरआन फयरफिदुहु वयनामु अन सलातिल मक्तूबा। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि दो आदमी आए मुझे लेकर के जाने लगे, और लंबी चढ़ाई के बाद मैं देखता हूं कि कुछ आदमी ऐसे हैं जो अपने गुद्दियों के बल, अपने सर के बल उल्टे लटकाए गए हैं, और उसके ऊपर भारी चट्टान से उनका सर कुचला जा रहा है। चट्टान जब लुढ़क करके नीचे चला जाता है तो वो दो आदमी जाते हैं और उस चट्टान को लेकर के आते हैं। जब तक चट्टान को वापस लाते हैं उसका सर फिर सही हो जाता है, उसकी गुद्दी फिर सही हो जाती है, फिर उसी तरीके से चट्टान उसके सर पे मारा जाता है, उसका सर फूट जाता है, चट्टान लुढ़क के नीचे चला जाता है, फिर वो जाकर के चट्टान लेकर के आते हैं। जब तक चट्टान वापस लाते हैं इसका सर फिर सही हो जाता है। अल्लाह के नबी पूछते हैं आखिर मामला क्या है, इतने खतरनाक, इतना भयानक सजा इनको क्यों दिया जा रहा है। अल्लाह के नबी के सवाल के बाद जवाब मिलता है कि ये ऐसे लोग थे, काला या खुजुल कुरान फयरफिदहु, ये लोग कुरान वाले थे, या तो हाफिज़ कुरान थे या फिर कुरान पढ़ने वाले थे। फयरफिदहु, फिर इन्होंने कुरान को भुला दिया। या तो हाफिज होगा तो कुरान पढ़ना अगर छोड़ दे तो कुरान भूल जाएगा, या कुरान पर अमल करने वाले हो और कुरान पर अमल करना छोड़ दे। ये दोनों के दोनों मानी और मफाहिम इसके अंदर शामिल है कि अगर कोई कुरान पढ़ना भी छोड़ दे या कोई कुरान के बताए हुए रास्ते पर चलना भी छोड़ दे तो वो इस काबिल है, इस सजा का मुस्तहिक है कि उसके ऊपर अल्लाह के नबी के फरमान के मुताबिक भारी चट्टान से उसका सर कुचला जाएगा। और एक बार ही नहीं बल्कि जब उसका सर चपटा हो जाएगा, फूट जाएगा, चट्टान वापस लाने तक फिर अल्लाह ताला उसके सर को सही कर देगा अल्लाह के नबी ने। और दूसरा जो वजह बताया गया अल्लाह के नबी को, फरमाया वजनामु अन सलातिल मक्तूबा, ये फर्ज नमाज से सो जाया करता था, अजान की आवाज सुन करके नींद में हो जाया करता था, नमाज को नहीं आता था। सामईन किराम, और बहुत सारी बातें हैं, फिर कभी इंशाल्लाह बयान किए जाएंगे। आखिर सारे के सारे खुतबे का जो निचोड़ है, जो मैं बयान करना चाहता हूं, वो ये कि नमाज को हमने यकसर भुला दिया है। हम नमाज को छोड़ करके अपने दुनियादारी के काम काज मसरूफ रहते हैं। समझने के राम, मैं ये नहीं कहता अपने आप दुकान को छोड़ दें, मैं ये नहीं कहता कि कारोबार को छोड़ दें आप, बल्कि मेरे कहने का मकसद और अल्लाह उसके रसूल का फरमान सिर्फ यही बतला रहा है कि तुम अल्लाह की नफरमानी करके, अल्लाह के हदूद को पामाल करके कोई भी तजारत, कोई भी काम मत करो। जब अजान की आवाज कानों से टकराए, अजान की सदाएं आए, हय्याल सलाह हय्याल फलाह की आवाज हमारे कानों में जाए, तो फौरन ये सोचने कि यह अल्लाह का हुक्म है और अल्लाह हमको अपने घर में बुला रहा है, हम सारे के सारे दुनिया की चीजों को छोड़ दें और अल्लाह की बारगाह में आकर के हाजिर हो जाएं। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरमान के मुताबिक जब नमाज खत्म कर दी जाए, जब तुम इबादत से फारिग हो जाओ, फिर अल्लाह की जमीन पर फैल जाओ, फिर अल्लाह की जमीन पर फैल करके अपने रोजी को तलाश करो। और एक बात मुझे याद आ रही, एक दूसरी आयत के अंदर अल्लाह के नबी ने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ये लोग जो है नमाज से क्यों गाफिल होते, इसलिए कि हमारे रोजी में कमी आ जाएगी, हमारे जो कस्टमर है वापस चले जाएंगे। ये लोग क्या सोचते हैं कि इनको रिस्क देना है किसी को? नहीं, अल्लाह कह रहा है कि मैं तुमसे कोई रोजे नहीं मांग रहा, मैं तुमसे कोई किसी चीज का सवाल नहीं कर रहा, मैं तुम्हें खुद खिला रहा हूं, मैं तुम्हें खुद रोजे दे रहा हूं। लिहाजा अगर किसी के दिल के अंदर, किसी के जहनों में ये सवाल उलझ रहा है, बार बार आ रहा है कि हम अगर शटर को बंद कर देंगे, दुकान को 10 मिनट के लिए बंद कर देंगे तो हमारे कस्टमर लौट जाएंगे, हमारी कमाई कम हो जाएगी, तो ये कॉन्सेप्ट, ये अकीदा और ये तजज्जुब अपने जहनों से निकाल दें, क्योंकि रिस्क का मालिक, रोजी देने का काम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में है। कोई कस्टमर, कोई इंसान किसी को कुछ नहीं खिला सकता। सामईन किराम, गालिबन मालूम हूं आपको कि इस दुनिया की हैसियत क्या है, इस दुनिया की वैल्यू क्या है। आखरत के मुकाबले में इस दुनिया की हैसियत बस समंदर के एक कतरे के बराबर है। वो इंसान कितना बदनसीब है, वो इंसान कितना बेवकूफ है जो एक कतरे के बदले में सारे के सारे समंदर को छोड़ दे। हमारा भी चाहते हैं, ये अकलमंदी की बात नहीं है, ये बेवकूफी और कम अकली की बात है। लिहाजा आप तमाम लोगों से फिर दोबारा ये गुजारिश की जा रही है कि नमाज को खुद कायम करें, नमाज खुद भी पढ़ें, अहलो आयाल अपने घर वालों को, अपने बच्चों को भी नमाज का पाबंद बनाएं, और यही नमाज
ऐसा अमल है कि अगर आपने अपने बच्चों को नमाजी बना दिया तो इंशाअल्लाह आप दुनिया से चले जाएंगे लेकिन आपके खाते में नेकियां आती रहेंगी। और अगर आपने इन्हीं औलाद को नमाजी ना बनाया, दीनदार ना बनाया, तो आपको दुनिया में होते हुए भी जहन्नम से महसूस होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करें मौलाए करीम तो हम तमाम लोगों को आमले सवाले करने की तौफीक अता फरमा। मौलाए करीम तो हम तमाम लोगों को जो हमारे समाज के अंदर हैं, जो नमाज से, तेरे दीन से, तेरे मसाजिद से, तेरे मकातिब से बहुत दूर निकल गए हैं, अल्लाह तुम्हें सीधे रास्ते पे गामजन कर दे। अल्लाह तुम सबको सिराते मुस्तकीम पर ले आ। मौलाए करीम जो लोग नमाज के पाबंद नहीं है, अल्लाह तुम सबको नमाज का पाबंद बना दे। मौलाए करीम तो हम तमाम लोगों को जब तक जिंदा रख ईमान इस्लाम पर कायम व दाइम रख, और जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। आमीन। तकब्बल या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।